तो हेलो मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप लोग। और आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया एंड मस्त होंगे। और ठंड का समय चल रहा है, हमारे गले हो चुके हैं जाम और आवाज़ नहीं निकल रही है, फिर भी आप लोगों के प्यार और सपोर्ट के कारण हम इतना ज़ोर से चिल्ला रहे हैं। तो आप इसके लिए एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और हमारी मेहनत के लिए एक छोटा सा कमेंट भी। तो मम्मी जी के आज बहुत ही बढ़िया सॉन्ग गाने वाले हैं हम। तो मम्मी जी आपके लिए जो आज पहला सॉन्ग है वो है तुझे भूलना तो चाहा लेकिन भुला ना पाए। तुझे भूलना तो चाहा लेकिन भुला ना पाए। तुझे भूलना तो चाहा लेकिन भुला ना पाए। जितना भुलाना चाहा, जितना भुलाना चाहा, क्या बात है। तुम उतना याद आए। तुझे भूलना तो चाहा लेकिन भुला ना पाए। क्या बात है मम्मी जी, लाजवाब। स्टार्टिंग में ही एकदम लाजवाब परफॉर्मेंस दी है मम्मी जी ने। तो आप एक लाइक तो ज़रूर कर दीजिएगा। तो मम्मी जी नेक्स्ट सॉन्ग की तरफ चलते हैं और नेक्स्ट सॉन्ग है तेरे धारो धर। तेरे धरोधर तेरी निशानी लिए फिरूं। क्या बात है। बनी दीवानी भुलाने वाले, कभी तो मिल के तेरी गंगा है पानी पानी के तेरी गंगा है पानी पानी। क्या बात है मम्मी जी, आजकल मुर्गे शाम के समय भी चिल्लाने लगे क्या? पता नहीं, शायद उनको ऐसा लग रहा है कि क्योंकि सुबह भी ऐसे ही निकल रही है और शाम भी क्योंकि ऐसे ही मैंने हो रही आज तक जितना भी सुना है कि मुर्गे चिल्लाते हैं सुबह, पर हमारे यहाँ का मुर्गा थोड़ा सा सेंटली मेंटल हो गया है, वो चिल्लाता है शाम को है। नहीं, और दिन में भी चिल्ला देता है कभी कभी 4-5 बार। एक्चुअली तो- उसे मौसम के बारे में पता नहीं तो आप चल रहा है। मुर्गे की आवाज़ सुन के ये मत समझना कि हम सुबह के 5 बजे वीडियो बना रहे हैं, हम शाम के 5 बजे वीडियो बना रहे हैं। तो चलो फिर थर्ड सॉन्ग की तरफ चलते हैं। और थर्ड सॉन्ग बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है और वीडियो को आगे तक ज़रूर देखना, क्योंकि लास्ट में एक बहुत ही बढ़िया सॉन्ग है जो आप सभी लोगों को पसंद आने वाला है। तो वीडियो कहीं भी स्किप मत करिएगा। तो मम्मी जी चलो फिर थर्ड सॉन्ग की तरफ चलते हैं। और थर्ड सॉन्ग है ये दुआ है मेरी रब से। ये दुआ है मेरी रब से, आए हाय। तुझे दोस्तों में सबसे मेरी आशिकी पसंद आए। मेरी आशिकी पसंद आए। ये दुआ है मेरी रब से, तुझे आशिकों में सबसे मेरी दोस्ती पसंद आए। क्या बात है। मेरी दोस्ती पसंद आए। क्या बात है मम्मी जी, लाजवाब। आप जब सॉन्ग गाते हो तो ऐसा लगता है कि बीच में मैं भी आपके साथ सॉन्ग बोलूं, क्यों करते हो? पर हमारे वो गाने में disturb हमारी करते यूट्यूब हो। फैमिली को पसंद नहीं आता। हमारी यूट्यूब फैमिली बोलती है कि ओनली फॉर मम्मी को गाने वो दो, कहते, आप बेटा, मत आप गाओ, बीच में मत आपकी गाया आवाज़ है करो। खराब। फिर भी मेरा भी दिल करता है कि मैं थोड़ा थोड़ा सा गाऊं मम्मी जी के साथ, तो गाने दिया करो ना प्लीज़। तो कोई बात चलो फिर फोर्थ सॉन्ग की तरफ चलते हैं। और फोर्थ सॉन्ग भी बहुत ही ज़्यादा लाजवाब होने वाला है। और उससे पहले मैं आज अमरीश पुरी जी की आवाज़ निकालने वाला था, पर मेरा गला बैठा हुआ है तो मेरी आवाज़ कुछ ऐसी निकलेगी। अरे वाह दीदी निकलेगी नहीं आवाज़। तो चलो मम्मी जी फोर्थ सॉन्ग की तरफ चलते हैं। और फोर्थ सॉन्ग है दिल लगा लिया मैंने तुमसे प्यार।
दिल लगा लिया मैंने तुमसे प्यार करके, तुमसे प्यार करके, तुमसे प्यार करके दिल लगा लिया मैंने इकरार करके, क्या बात है। इकरार करके, इकरार करके दिल लगा लिया मैंने तुमसे प्यार करके, तुमसे प्यार करके, तुमसे प्यार करके। माही मेरी जानी जरा धीरे धीरे बोलना। क्या बात है। तो आज का फोर्थ सॉन्ग भी हो गया है। तो आपको जिस सॉन्ग का सबसे ज़्यादा इंतज़ार था, आज का लास्ट एंड फिफ्थ सॉन्ग, तो चलो आज वो सॉन्ग गाने वाले हैं। और आप अभी तक यहाँ तक बने हो तो आपका बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ। और कमेंट में एक बढ़िया सा हार्ट ज़रूर भेज के जाइएगा। तो मम्मी जी, तो आज आप फिफ्थ सॉन्ग गा दीजिए, गुमनाम है कोई। कैसे को समझे हम अपना, कल का नाम है एक सपना। कैसे को समझे हम अपना, कल का नाम है एक सपना। आज अगर तुम जिंदा हो, कल के लिए, कल के लिए माला जपना। गुमनाम है कोई, क्या बात है। बदनाम है कोई। कौन है वो किसको खबर, अनजान है कोई, बदनाम है कोई। क्या बात है। तो आई होप कि आज की वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह के बढ़िया से सॉन्ग के साथ। तब तक के लिए जय हिंद एंड जय भारत।